सिर्फ कुछ पैसे बचाने के लिए सब बच्चों की जान दांव पर लगाई जाती है। मध्य प्रदेश में 20 मासूम बच्चे मारे गए कोल्ड ड्रिंक कप सिरप पीने के बाद। लेकिन कैसे? देखो, हर सिरप में होता है पीजी, प्रोपोनॉइल ग्लाइकोल, जो सिरप को मीठा और स्मूथ बनाता है। लेकिन कुछ कंपनीज यूज करते हैं डीईजी, डाइथेनाइल ग्लाइकोल। ये एक ऐसा केमिकल है जो ब्रेक ऑयल में यूज होता है और जब ये बॉडी में जाता है तो किडनीज को फेल कर देता है और बच्चों को जान से मार देता है। ठीक वैसे ही जैसा मध्य प्रदेश में हुआ। पता है, शॉकिंग बात यह है कि सिस्टम को पता होता है कि ये बैच में केमिकल वाली सिरप है, लेकिन वो कुछ करते ही नहीं, क्योंकि करेंगे तो नीचे से लेके ऊपर तक सारे करप्ट लोगों की पोल खुल जाएगी। इसीलिए वो सोचते हैं कि अच्छा है, कुछ ही तो गरीब बच्चे मर रहे हैं, क्या फर्क पड़ता है। इसीलिए